Hello everyone, I am Ruchika from Successcds Education. Here I have the current affairs in multiple choice question format. These are for the month of May 2017. Ye video ka second part hai. Yahan par hum question number 26 se lekar question number 50 tak cover karenge. Let us see question number 26. Name the recent cyclone in the Bay of Bengal which has hit Andaman, West Bengal and the northeastern India. In options mein se iska correct answer hai option C, Mora. Iski kuch aur information dekhte hain. This is the second cyclone in the Bay of Bengal after Marutha. The tropical cyclone Mora is likely to hit Bangladesh coast and cause heavy rain in West Bengal and the northeast Indian states. यहाँ पर आप देख सकते हैं जो red color है, ये समुद्र में जो cyclone आया है, वो है. और कैसे-कैसे ये बढ़ रहा है towards Bangladesh and it is likely to cause rainfall in West Bengal and the northeastern part of India also. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27. नेम द फर्स्ट इंडियन टू विन अ गोल्ड एट द इंटरनेशनल फेंसिंग टूर्नामेंट. द आंसर इज ऑप्शन बी, सी ए भवानी देवी. इसकी कुछ और इन्फॉर्मेशन देखते हैं. इंडियाज सी ए भवानी देवी हैज बिकम द फर्स्ट इंडियन टू विन अ गोल्ड मेडल इन एन इंटरनेशनल फेंसिंग टूर्नामेंट. अंतर्राष्ट्रीय फेंसिंग टूर्नामेंट तलवारबाजी में ये पहली भारतीय हैं जिन्होंने एक गोल्ड मेडल जीता है. शी हैज वन द गोल्ड मेडल इन द सैब्रे इवेंट ऑफ द टर्नोई सैटेलाइट फेंसिंग चैंपियनशिप हेल्ड एट रेकविज आइसलैंड. इन द फाइनल शी बीट सारा जेन हैम्पसन ऑफ ग्रेट ब्रिटेन. तो फाइनल में इन्होंने मैच को जीता है ग्रेट ब्रिटेन की सारा जेन हैम्पसन को हराकर. और ये जो टूर्नामेंट है इसका नाम है टर्नोई सैटेलाइट फेंसिंग चैंपियनशिप. और ये कहां पर हुआ था? रेकजाविक इन आइसलैंड. नाउ लेट अस मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 28. द एक्सट्रीमली लार्ज टेलीस्कोप विच इज ऑल्सो कॉल्ड ईएलटी, इट इज बींग बिल्ट इन विच कंट्री. किस देश में इसे बनाया जा रहा है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, चिली. इसकी कुछ और इन्फॉर्मेशन देखते हैं. This is that extremely large telescope. This telescope will be constructed at a 3000 meter high mountain in the middle of the Atacama Desert. South America mein located Atacama Desert, jo ke Chile mein bhi located hai. Wahan par 3000 meter unche pahad ke upar is telescope ko construct kiya jayega. This is scheduled to commence its operations in 2024. The ELT is funded by the European Southern Observatory. The organization comprises of European and Southern Hemisphere nations. तो ये जो ELT है इसे बनाने के लिए European और Southern Observatory ने सहयोग दिया है जिसमें European और Southern Hemisphere की countries members हैं. और ये 2024 year तक अपने operation शुरू कर देगा. Question number 29. Where has India's first multi-modal electric vehicle project been launched? भारत का पहला multi-modal electric vehicle project कहां पर launch हुआ है? Answer है option D, Nagpur. महाराष्ट्र के Chief Minister देवेंद्र फडणवीस ने इस first multi-modal electric vehicle project की inauguration की है at the Nagpur Airport Complex. This pilot project means first of its kind. It will have a fleet of 200 electric vehicles. 200 electric vehicles yahan par use honge. All these electric powered public transport vehicles will be fully owned by cab aggregator Ola. Ye public transport vehicles hain, sare ke sare 200 vehicles Ola jo cab operator hai wo own karega. For the project, Mahindra & Mahindra has manufactured 100 E20 electric taxis. यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसी electric taxis बनाई गई हैं.
4 electric charging stations have also been built by Ola in various places of Nagpur, including the Nagpur airport. अब ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं इनको चार्ज करने के लिए 4 इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशंस भी बनाए गए हैं नागपुर में और उनमें से एक नागपुर एयरपोर्ट पे लोकेटेड है. क्वेश्चन नंबर 30. विच ऑफ दीज सिटीज डज नॉट हैव वन ऑफ द 7 फंक्शनिंग एम्स इंस्टीट्यूट्स. इंडिया में एट प्रेजेंट 7 एम्स इंस्टीट्यूट्स हैं जो अभी फंक्शन कर रहे हैं और इनमें से किस शहर में एम्स इंस्टीट्यूट नहीं है. इसका आंसर है ऑप्शन बी रांची. द 7 फंक्शनिंग एम्स आर लोकेटेड एट न्यू दिल्ली, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, पटना, रायपुर, ऋषिकेश. पिछले साल यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि एक और एम्स इंस्टीट्यूट बनाया जाएगा भटिंडा पंजाब में अंडर द प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना. ये सब बहुत जरूरी है. आपके क्वेश्चन में ये भी आ सकता है कि कौन सी योजना है जिसमें एम्स एस्टैब्लिश किए जा रहे हैं. प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना ये भी पूछा जा सकता है कि प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत नया एम्स कहां पर सेटअप होगा. आंसर है भटिंडा. बिसाइड्स दिस 3 न्यू एम्स इंस्टीट्यूट्स आर आल्सो कमिंग अप इन नागपुर, मंगलगिरी एंड कल्याणी. देवर सैंक्शन इन द ईयर 2015. Recently, Prime Minister Narendra Modi has laid the foundation stone of an AIIMS institute at Changsari in the Kamrup district of Assam. तो इतने सारे जगहों पर AIIMS institute बनाए जा रहे हैं. आपको इन सब के बारे में information होनी चाहिए. Question number 31. The RBI, that is the Reserve Bank of India, has reintroduced currency of which denomination? किस डिनोमिनेशन की करेंसी एक बार फिर से आरबीआई ने इंट्रोड्यूस की है. आंसर है ऑप्शन सी ₹1. ₹1 का नोट जो बंद हो गया था एक बार फिर से दोबारा से सर्कुलेशन में आ जाएगा. द आरबीआई हैज अनाउंस दैट द न्यू ₹1 नोट हैज बीन प्रिंटेड बाय द गवर्नमेंट एंड विल बी सून पुट इनटू सर्कुलेशन. The rupee note was discontinued in the year 1994. 1994 के बाद से एक रुपए का नोट बंद हो गया था क्योंकि उसको बनाना ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ रहा था और इसीलिए 1 रुपी के कॉइन सर्कुलेशन में आ गए थे. ये देखिए ऐसा है जो नया 1 रुपी का नोट है और इसके ऊपर भारत सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा होगा. आप यहाँ देखिए भारत सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. जबकि बाकी जो भी डिनोमिनेशन की करेंसीज इंडिया में चलती हैं यूज होती हैं उनके ऊपर भारतीय रिजर्व बैंक और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लिखा होता है. तो ये एक डिफरेंस है 1 रुपी नोट में और बाकी सारी डिनोमिनेशंस की करेंसीज में. 1 रुपी नोट के ऊपर भारत सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ है लेकिन बाकी सबके ऊपर भारतीय रिजर्व बैंक और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लिखा होता है. Why is this difference? Because 1 रुपी का जो नोट है उसे भारत सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंट्रोड्यूस करती है ना कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. Now let us see question number 32. Name the Indian cricketer who has featured in ICC top 10 players ranking. ICC top 10 players ranking में किस भारतीय क्रिकेटर का नाम है. Answer is option D विराट कोहली. विराट इज द 3rd स्पॉट इन द ओडीआई बैट्समैन चार्ट. ओडीआई बैट्समैन चार्ट में विराट कोहली 3rd नंबर पे है. टॉप 3 बैट्समैन कौन है. साउथ अफ्रीका के डिविलियर्स 1st पे हैं, ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर 2nd पे हैं और विराट कोहली 3rd पे हैं. बॉलर्स में कागिसो रबाडा फ्रॉम साउथ अफ्रीका इज एट नंबर 1, इमरान ताहिर फ्रॉम पाकिस्तान इज एट नंबर 2 एंड मिशेल स्टार्क फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया इज एट नंबर 3. भारत के बॉलर अक्षर पटेल 11वें पोजीशन पर हैं. नाउ द 1st 5 ओडीआई टीम्स आर साउथ अफ्रीका एट नंबर 1, ऑस्ट्रेलिया एट नंबर 2, इंडिया एट 3rd पोजीशन, न्यूजीलैंड एट 4th एंड इंग्लैंड एट पोजीशन 5. क्वेश्चन नंबर 33. नेम द एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन इन पंजाब लेड बाय द देन डीजीपी KPS Gill in the year 1988. इस एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन का क्या नाम था. आंसर है ऑप्शन ए ऑपरेशन ब्लैक थंडर.
Question number 34. The sale of which of these animals for slaughter has been banned by the government of India? This topic is much in news recently. Iska answer hai option B, cow. The government of India has banned the sale of cows for slaughter. Question number 35. Name the newly appointed secretary of CBSE. Iska answer hai option D, Anurag Tripathi. Question number 36. As per the new definition of startup, which sector will be treated so for a period of 10 years from the date of incorporation? Startup India jo yojna hai uske bare mein aap sabko pata hoga. Jo bhi nayi company hai jiske kuch criteria fulfill ho rahe hain use startup kaha jata hai. Startup ki definition mein kuch change aaya hai aur kuch aise sectors hain jahan par 10 saal tak ek company ko startup mana jayega. Wo kaun sa sector hai? The answer is option C, biotechnology. So any company which is working in the biotechnology sector will be treated as a startup for 10 years from the date of incorporation. Department of Industrial Policy and Promotion, DIPP. This is the nodal agency for Startup India. They have given a new definition for startup. They say an entity will be considered as a startup if the turnover is less than 25 crore rupees and it has not completed 7 years from date of incorporation or registration. And if it is in a biotechnology sector, then it will be considered as a startup for up to 10 years. Question number 37. Name the newly inaugurated India's longest bridge. Bharat ka sabse lamba bridge kaun sa hai? Ye abhi abhi naya bridge bana hai. Answer hai option A. Iska answer hai option A, Bhupen Hazarika Bridge. The bridge, that is the Bhupen Hazarika Bridge, is a 3-lane bridge and its length is 9.15 kilometers. It is built over river Lohit. Ye river Lohit hai jo Brahmaputra ki tributary hai. Ye jo bridge hai, ye Sadia ko connect karta hai. Sadia Guwahati se 540 kilometer dur hai, Assam state mein. Aur Dhola, jo ki 300 kilometer hai, Itanagar se Arunachal Pradesh mein. ये जो ब्रिज है भूपेन हजारिका ब्रिज ये बहुत ही क्रूशल है क्योंकि ये असम को अरुणाचल प्रदेश के साथ जोड़ता है. This bridge has been designed to withstand the weight of 60 ton battle tanks. अरुणाचल प्रदेश बहुत ही सेंसिटिव एरिया है इंडिया का क्योंकि चाइना इस पर अपना कंट्रोल लेना चाहता है. चाइना कहता है कि ये उसका हिस्सा है और अरुणाचल प्रदेश को बाकी के भारत के साथ जोड़ने में इस ब्रिज का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है. इसके ऊपर से बहुत बड़े-बड़े जो टैंक्स हैं, बैटल टैंक्स हैं, वो भी जा सकते हैं, वो भी ट्रैवल कर सकते हैं. तो अगर कोई भी मिलिट्री सामान है जो कि भारत से अरुणाचल प्रदेश में भेजना है, उसके लिए ये ब्रिज बहुत ही यूजफुल रहेगा. ये भारत का सबसे लंबा ब्रिज है, इसकी लेंथ है 9.15 किलोमीटर्स. Question number 38. Where is India's first underwater rail tunnel located? भारत का पहला underwater rail tunnel. यानी कि एक ऐसा टनल जिसमें से ट्रेन गुजरेगी पानी के नीचे. इसका आंसर है ऑप्शन सी, कोलकाता. इंडियाज फर्स्ट अंडरवाटर टनल अंडर द हुगली रिवर. ये कौन सी नदी के नीचे बना है? हुगली नदी. इट विल लिंक हावड़ा टू कोलकाता. कोलकाता की ईस्ट वेस्ट मेट्रो की लेंथ है 16.6 किलोमीटर और इसमें से 502 मीटर की जो लेंथ है वो हुगली नदी के नीचे है. तो ये जो टनल है अंडरग्राउंड टनल, इसकी लेंथ है 502 मीटर्स. क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं. नेम द न्यूली अपॉइंटेड डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है, उसके डायरेक्टर जनरल का नाम बताना है. आंसर है ऑप्शन सी, डॉक्टर टेड्रोस अदनॉम घेब्रियसिस. फॉर्मर इथियोपियन हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर टेड्रोस अदनॉम घेब्रियसिस हैज बीन इलेक्टेड एज द न्यू डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम 1 जुलाई 2017.
इससे पहले ये इथोपिया के हेल्थ मिनिस्टर रह चुके हैं. क्वेश्चन नंबर 40. सैंड एक्सकवेशन इन विच रिवर हैज बीन बैंड बाय द मध्य प्रदेश गवर्नमेंट. मध्य प्रदेश सरकार ने किस नदी में से सैंड को एक्सकवेट करने पे बैन लगा दिया है. आंसर है ऑप्शन डी, नर्मदा रिवर. क्वेश्चन नंबर 41. व्हाट इज द थीम फॉर द वर्ल्ड बायोलॉजिकल डायवर्सिटी डे 2017. इसका आंसर है ऑप्शन ए, बायोडायवर्सिटी एंड सस्टेनेबल टूरिज्म. इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे हर साल 22 मई को मनाया जाता है. क्वेश्चन नंबर 42. हु हैज बीन री इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ ईरान. इसका आंसर है ऑप्शन डी, हसन रूहानी. हसन रूहानी हैज बीन री इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ ईरान. इससे पहले इनकी पहली टर्म थी 2013 में. क्वेश्चन नंबर 43. When does World Health Organization celebrate World No Tobacco Day? इसका आंसर है May 31. World No Tobacco Day is observed every year on 31st of May. In the year 1988, the World Health Assembly of World Health Organization had passed a resolution. And since then, 31st May is celebrated as World No Tobacco Day. It is one of the 8 official global public health campaigns marked by World Health Organization. World Health Organization पूरी दुनिया में 8 ऐसे health campaigns चलाता है, उसमें से एक official global public health campaign है World No Tobacco Day. Let us see question number 44. Which of these sectors is not at the 28% tax slab under the GST? Please be careful, there is a not over here. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन से सेक्टर में 28% GST नहीं अप्लाई होगा. इसका आंसर है ऑप्शन डी, रेस्टोरेंट्स. बाकी तीनों पर 28% GST लगाया जाएगा. इसकी GST की कुछ और इन्फॉर्मेशन देखते हैं. GST Council headed by the Finance Minister Arun Jaitley has finalized 4 slabs for GST tax structure. 4 slabs kya hain? 5%, 12%, 18% aur 28%. GST regime 1st July se implement hogi. Luxury hotels, gambling, race club, betting and cinema services pe 28% GST lagaya jayega. एजुकेशन, हेल्थ केयर एंड नॉन एसी रेल ट्रैवल पे कोई जीएसटी नहीं है. इट विल बी एग्जेम्प्ट फ्रॉम एनी जीएसटी चार्जेस. टेलीकॉम, फाइनेंशियल सर्विसेज पे 18% जीएसटी लगाया जाएगा. ट्रांसपोर्ट सर्विसेज पे 5%, यानी कि कैब ऑपरेटर्स 5% जीएसटी देंगे, जबकि अभी वो 6% जीएसटी पे करते हैं. एसी रेल ट्रैवल पे 5% टैक्स है. इकोनॉमी क्लास एयर ट्रैवल पे 5% है. बिजनेस क्लास पे 12% है. ट्रैवलिंग ऑन मेट्रो, लोकल ट्रेन एंड रिलीजियस ट्रैवल सच एज हज यात्रा इज एग्जेम्प्टेड फ्रॉम जीएसटी. उस पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा. ई कॉमर्स जायंट्स लाइक फ्लिपकार्ट एंड स्नैपडील हैव टू गिव 1% टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स. Non-AC restaurants and AC restaurants. Non-AC restaurants पे 12% GST है और AC restaurants पे 18% GST है. Advertisements जो कि newspapers में publish होती हैं, उन पे भी 5% GST लगाया जाएगा, जबकि अभी at present advertisement पे कोई GST नहीं है. Now let us come to question number 45. Where has the 24th edition of Simbex 2017 been held? The answer is option B, South China Sea. Now, Simbex is a bilateral exercise between India and Singapore Navy. The Indian and Republic of Singapore Navy began their bilateral exercises in the year 1994. Aur isse pichli jo bilateral exercise thi, Simbex 2016, it was held at Vishakhapatnam in the Bay of Bengal. Question number 46 देखते हैं. We have to name the first Indian woman to scale Mount Everest 4 times. The answer is option A, Anshu Jamsenpa.
Anshu Jamsenpa is from Bomdila in Arunachal Pradesh. She is the first woman to make a dual ascent of Mount Everest within 5 days. 5 दिनों में इन्होंने माउंट एवरेस्ट की 2 बार चढ़ाई की है और ये एक रिकॉर्ड है, पहला रिकॉर्ड है एक वुमन का. इन्होंने नेपाल की शुरिम शेरपा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है. एंड ऑल्सो शी हैज स्केल्ड द माउंट एवरेस्ट 4 times इन ऑल. टोटल इन्होंने 4 बार माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की है. क्वेश्चन नंबर 47, नेम द न्यूली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ फ्रांस. इसका आंसर है ऑप्शन ए, युडार्ड फिलिप. क्वेश्चन नंबर 48, नेम द फंड अंडर विच इंडियन रेलवेज विल इंस्टॉल सीसीटीवी कैमराज एट द रेलवे स्टेशन अक्रॉस द कंट्री. इंडियन रेलवेज हर रेलवे स्टेशन पे सीसीटीवी कैमराज इंस्टॉल करेगा. इसके लिए एक फंड बनाया गया है, उस फंड का नाम क्या है? द आंसर इज ऑप्शन बी, निर्भया फंड. इंडियन रेलवेज विल इंस्टॉल 19,000 हाई डेफिनेशन सीसीटीवी कैमराज एट 983 रेलवे स्टेशन अंडर द निर्भया फंड एट अ कॉस्ट ऑफ 500 करोड़ रुपीज इन ऑर्डर टू इंश्योर राउंड द क्लॉक सिक्योरिटी टू पैसेंजर्स इंक्लूडिंग वुमेन. लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 49, बेंगलुरु डिफीटेड विच टीम टू विन द फेडरेशन कप 2017. इसका आंसर है ऑप्शन सी, मोहन बगान. फेडरेशन कप जिसे हम हीरो फेडरेशन कप भी कहते हैं, दिस इज एन एनुअल नॉकआउट स्टाइल क्लब फुटबॉल टूर्नामेंट इन इंडिया. ये 1977 में शुरू हुआ था और अभी ये आई लीग के बाद दूसरा मोस्ट प्रेस्टीजियस क्लब टूर्नामेंट है इंडिया में. क्वेश्चन नंबर 50, नेम द इंडियन साइंटिस्ट हु हैज वन द डैन डेविड प्राइज फॉर 2017. भारत के किस साइंटिस्ट ने डैन डेविड प्राइज 2017 को जीता है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, श्रीनिवास कुलकर्णी. द डैन डेविड फाउंडेशन वॉज फाउंडेड इन द ईयर 2000 विद अ $100 million endowment by Romanian-born Israeli businessman and philanthropist Dan David. The Dan David Prize grants annually 3 prizes of $1 million each for outstanding achievement. और ये fields क्या है? 3 fields हैं, 3 prizes दिए जाते हैं. एक field है past की, एक field है present की और एक है future की. और इस साल भारत के साइंटिस्ट श्रीनिवास कुलकर्णी को ये डैन डेविड प्राइज दिया गया है. विद दिस दिस वीडियो कम्स टू एन एंड. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस एंड फॉर मोर सच वीडियोज डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल सक्सेस सीडीज एजुकेशन.